3 साल तुम लोग टच में नहीं थे बिल्कुल? नहीं। वो 3 साल भाई क्या किया तुमने? दारू पिया और तभी तेरी कोई बंदी नहीं रही? मेरी आंखों में देख। सीरियसली अच्छी बात है। जस्ट फिल्म्स ये तो और नीचे हो। नहीं पता था। गए वो उसको बता रहे किधर किधर मुंह मारा भाई? ज्यादा मुंह नहीं मारा। ज्यादा नहीं मारा, ऊपर ऊपर से। कितने साल कह रहे? हाँ, दाढ़ी ठीक से फूटी नहीं, बोले चूम के आ गया। इसको लड़की चूमने बोले कि माथा चूम के आएगा ये।